today you will be visiting North America. Alright? Not in reality, but through Atlas. Itna paisa nahi institute ke paas. Sabko liya. Alright. North America ka map nikalo Atlas mein. Sab log. Some facts about North America. North America is the third largest continent in the world, both in terms of size and in terms of population. Both in terms of size and in terms of population. अगर North America के map के ऊपर, उसके position के ऊपर एक cursory view डाले, तो then we come to know that North America is completely in the Western Hemisphere. That is, it lies completely on the western side of the prime meridian. ये prime meridian है, 0 degree longitude. इसके west की तरफ है. इसके लिए North America is said to be completely in Western Hemisphere. ठीक है. Second thing, North America, because it is not on the northern side of equator, hence it is completely in the Northern Hemisphere. North America is completely in Northern Hemisphere. One more small feature या फिर हम लोग बोल सकते हैं कि एक छोटा सा चीज है जो मेरे नोटिस में आया था, and that is 100 डिग्री लॉन्गिट्यूड जो अराउंड यहां पे होगा. 100 डिग्री लॉन्गिट्यूड डिवाइड्स नॉर्थ अमेरिका ऑलमोस्ट इनटू टू इक्वल हाफ. ठीक है, 100 डिग्री लॉन्गिट्यूड डिवाइड्स नॉर्थ अमेरिका ऑलमोस्ट इनटू टू इक्वल हाफ. ऑलराइट, नॉर्थ अमेरिका इज सराउंडेड ऑन थ्री साइड्स बाय ओशंस एंड ऑन द सदर्न साइड बाय अनदर कॉन्टिनेंट. तो तीन साइड पे ओशन कौन से है देख लीजिए. ऑन द ईस्ट साइड इट इज एटलांटिक ओशन. ईस्ट की तरफ एटलांटिक ओशन है, वेस्ट की तरफ पैसिफिक ओशन है, नॉर्थ की तरफ आर्टिक ओशन है, एंड इन द साउथ वी हैव द कॉन्टिनेंट ऑफ साउथ अमेरिका. इन द साउथ वी हैव द कॉन्टिनेंट ऑफ साउथ अमेरिका. Alright, तो इससे पहले जैसे दो कॉन्टिनेंट्स के साथ किया है, we'll see first the borders of North America and then we'll go to the interiors of North America. ठीक है? If we start with the borders of North America, तो सबसे पहले North America के northwest zone में देखो, North America के northwest region में देखो, we have the island of Greenland, which is the territory of Denmark. We have the island of Greenland. We have the island of Greenland, and Greenland is the territory of Denmark. ठीक है, Greenland is the territory of Denmark. Between Greenland and Canada, we have two important water bodies. Between Greenland and Canada's region of Baffin Islands. And Canadian region of Baffin Islands, we have two water bodies. One is Baffin Bay, and second is Davis Strait. To the southeast of Baffin Bay and Davis Strait, or to the southeast of Baffin Islands, we have the Labrador Sea. और Labrador Sea के shores पे कौन सा territory है? Newfoundland. ठीक है, Labrador Sea है और Labrador Sea के coast पे shores पे कौन सा territory है? Newfoundland. This particular area is considered to be good for fishing. The reason is warm current, that is Atlantic drift, Great Atlantic drift, and cold current, that is Labrador current. यहाँ से एक warm current जा रहा है, यहाँ से cold current आ रहा है. Both of them come together in this region, and hence this region becomes a good fishing ground. Hence, Newfoundland is considered to be one of the best fishing grounds of the world.
राइट, जैसे एशिया में हमने देखा द कोस्ट ऑफ ईस्टर्न वेस्ट सॉरी ईस्टर्न कोस्ट ऑफ जापान, वैसे यहाँ पे है ईस्टर्न कोस्ट ऑफ कैनेडा। सीडीएस में एक बार ये क्वेश्चन आया था, सीडीएस में ये क्वेश्चन आया था एंड दे हैड आस्क्ड कि इसमें से कौन सा एक अच्छा फिशिंग ग्राउंड है एंड द डायरेक्शन, जो डायरेक्शन उन्होंने पूछा था, जो जगह उन्होंने पूछा था, द डायरेक्शनल रेफरेंस ऑफ दैट प्लेस वॉज थ्रू एटलांटिक ओशन। सो दे हैड आस्क्ड नॉर्थ वेस्ट एटलांटिक, नॉर्थ ईस्ट एटलांटिक और दो और ऑप्शन थे, बट द मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑप्शन नॉर्थ वेस्ट एटलांटिक एंड नॉर्थ ईस्ट एटलांटिक। मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स मार्क नॉर्थ ईस्ट एटलांटिक, व्हाई दे कंफ्यूज नॉर्थ ईस्ट ऑफ एटलांटिक ओशन विद नॉर्थ ईस्ट ऑफ कैनेडा। प्लीज ये मत करना, रिंकी तो बहुत पॉपुलर होने वाली है, ठीक है, अरे इसीलिए तो बोल रहा हूं। ओके आगे बढ़ते हैं, तुम्हें बोलना है पॉपुलर, आगे बढ़ते। अगर हम लोग इस तरफ आएंगे, यहां से साउथ की तरफ आएंगे, देन वी हैव द सरगासो सी, ठीक है। दिस पर्टिकुलर रीजन इज कॉल्ड सरगासो सी बिकॉज यहां पे कोई वाटर करंट नहीं चलता। As we may be know, as you people may be knowing, water currents only move along the coast of continents. Water currents सिर्फ continent के coast से बहते हैं, और because this place is not near the coast of a continent, hence यहाँ पे पानी move नहीं होता, इसका मतलब ये नहीं बिल्कुल move नहीं होता, मतलब relative to these places यहाँ पे पानी move नहीं होता, hence we call this Sargasso Sea. Sargasso Sea is also called sea without coast. It is also called sea without coast. ठीक है? Sargasso Sea के south में, Sargasso Sea के south में we have the country called Bahamas. ठीक है? वो ऐड भी है ना सलमान का चप्पल का Bahama slipper. कम से कम उसके थ्रू तो याद रखो, और क्या। असु लुक एट बहामास, द ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पासेस थ्रू बहामास, द ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पासेस थ्रू बहामास। ऑलराइट, विच अदर कंट्री द ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पासेस थ्रू, इट इज मेक्सिको, जो हम लोग थोड़ी देर के बाद देखेंगे। बहामास के नीचे वी हैव द आइलैंड ऑफ क्यूबा, we have the island of Cuba, it is also a country in itself, वो पूरा island अपने आप में एक country है, alright, capital of Cuba is Havana, capital of Cuba is Havana, Cuba is called the sugar bowl of the world, Cuba is called sugar bowl of the world, अब यहां देखो ये Cuba है और यूनाइटेड स्टेट्स का रीजन है फ्लोरिडा का, ठीक है, बिटवीन देम, बिटवीन क्यूबा एंड यूनाइटेड स्टेट्स इज द स्ट्रेट ऑफ फ्लोरिडा, इज द स्ट्रेट ऑफ फ्लोरिडा। स्ट्रेट ऑफ फ्लोरिडा के ऊपर ऑन द स्ट्रेट ऑफ असल, अगर हम लोग फ्लोरिडा को देखेंगे ना, फ्लोरिडा को देखेंगे ना, तो ऑन फ्लोरिडा यू विल हैव केप कैनावेरल, मिला केप कैनावेरल, देखो यहां पे दिस इज केप कैनावेरल, कैनावेरल फिजिकल में देखो, ठीक है, केप कैनावेरल में, केप कैनावेरल में है कैनेडी स्पेस स्टेशन, कैनेडी लॉन्चिंग सेंटर, ठीक है, तो नासा का जो लॉन्चिंग सेंटर है दैट इज लोकेटेड एट केप कैनावेरल। प्रेजेंटली नासा इज नॉट इनटू लॉन्चिंग स्पेस व्हीकल्स और सैटेलाइट्स, ठीक है, तो अगर उन्हें कुछ करना है दे आउटसोर्स इट टू सम अदर कंट्री,
and which country, which company is moving into space exploration, especially space tourism? SpaceX of Elon Musk. ठीक है, और Amazon का कौन सा है? Amazon is also into this field. Find out the name of the company of Jeff Bezos. Jeff Bezos भी इस particular काम में अब उतर चुके हैं. Alright, okay. अगर हम लोग क्यूबा को फिर से देखेंगे तो क्यूबा और यूनाइटेड स्टेट्स के बीच में तो स्ट्रेट ऑफ फ्लोरिडा है, वैसे ही क्यूबा और मेक्सिको के बीच में दो वाटर बॉडीज, फर्स्ट इज गल्फ ऑफ मेक्सिको एंड सेकेंड इज युकाटन चैनल. ठीक है, Yucatan Channel is adjacent to Yucatan Peninsula, which is part of Mexico. Yucatan Channel is adjacent to Yucatan Peninsula, which is part of Mexico. ठीक है? उसके नीचे, Yucatan Peninsula के नीचे, we have the Central American countries. They are part of the North American continent. तो वहां पे हमें बहुत से कंट्रीज मिलेंगे ना, जैसे एल सल्वाडोर है, ग्वाटेमाला है, होंडुरस है, एंड एल सल्वाडोर एक्चुअली इज द कैपिटल ऑफ सैन सल्वाडोर. ठीक है, निकारागुआ है, ये सारे कंट्रीज है. रिमेंबर देम इन नॉर्थ टू साउथ डायरेक्शन फॉर एनी कॉम्पिटेटिव एग्जाम. अगर पूछा जा सकता है ना तो दे मे बी आस्क्ड इन नॉर्थ टू साउथ डायरेक्शन. ऐसे जो बल्क में छोटे छोटे कंट्रीज रहते हैं ना, दे आर ऑलवेज इंपॉर्टेंट, एस्पेशली वेन जब उनका एक सेट डायरेक्शन है. वो लोग एक गिचड़ी में नहीं है बट एक सेट डायरेक्शन में है. तो रिमेंबर दिस कंट्रीज फ्रॉम नॉर्थ टू साउथ, दे माइट बी आस्क्ड, या फिर उनका कैपिटल के बारे में पूछा जा सकता है. ऑलराइट, द स्मॉल इस्थमस दैट यूज्ड टू कनेक्ट नॉर्थ अमेरिका एंड साउथ अमेरिका इज कॉल्ड द इस्थमस ऑफ पनामा. देखो यहां पर, दिस इज द इस्थमस ऑफ पनामा. This is the Isthmus of Panama. This has now been broken down into Panama Canal. Yes. So, this break down karke, now what has happened is reaching from the east coast of North America to west coast of North America has become easy. Or vice versa, from east coast to west coast or west coast to east coast. Alright, चलो आगे बढ़ो. अब चलते हैं इस रीजन की तरफ, अगर हम लोग पैसिफिक ओशन में देखें तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो हम लोग नोटिस करेंगे, शायद ये एटलस में दिया होगा या नहीं दिया होगा पता नहीं, दैट आर द हवाईयन आइलैंड्स. Alright, Hawaiian Islands are situated in Pacific Ocean. Hawaiian Islands में बहुत सारे volcanic mountains हैं. Hawaiian Islands are part of Pacific Rim of Fire. ठीक है, they are part of Pacific Rim of Fire. ठीक है. Okay. अगर हम लोग वेस्टर्न साइड से ऊपर की तरफ जाएंगे, वेस्टर्न कोस्ट से ऊपर की तरफ जाएंगे तो हियर यू विल फाइंड गल्फ ऑफ कैलिफोर्निया. राइट, यू विल फाइंड ओवर हियर गल्फ ऑफ कैलिफोर्निया. वन इंपॉर्टेंट थिंग अबाउट गल्फ ऑफ कैलिफोर्निया, इट इज सराउंडेड ऑन थ्री साइड्स बाय मेक्सिको. सो यूनाइटेड स्टेट्स उसे टच नहीं करता, ये फैक्ट याद रखना. इट इज सराउंडेड ऑन थ्री साइड्स बाय मैक्सिको. ठीक है, इट इज सराउंडेड ऑन थ्री साइड्स बाय मैक्सिको. और अगर हम लोग यूएस में आते हैं, अगर हम लोग यूएस में आते हैं यहां से ऊपर, तो देन यू विल फाइंड द स्टेट ऑफ कैलिफोर्निया. ठीक है, यूएस का जो पहला स्टेट है मैक्सिको और यूनाइटेड स्टेट्स के बॉर्डर पे ऑन द वेस्टर्न कोस्ट, इट इज कैलिफोर्निया. कैलिफोर्निया में देखो दो सिटीज है जो इंपॉर्टेंट है. One is Los Angeles, and Los Angeles is important because
it is the second most populated city of United States. ठीक है, और ऊपर थोड़े ऊपर यहां पे है सैन फ्रांसिस्को. सैन फ्रांसिस्को, सैन फ्रांसिस्को इज इंपॉर्टेंट बिकॉज गदर पार्टी. यस, गदर पार्टी मूवमेंट जो हिस्ट्री में हुआ था, गदर पार्टी मूवमेंट एंड इट्स लीडर अंडर द लीडरशिप ऑफ लाला हरदयाल. लाला हरदयाल, इट हैड टेकन प्लेस और इट वॉज हेडक्वार्टर, दैट मूवमेंट वॉज हेडक्वार्टर एट सैन फ्रांसिस्को. एंड सेकेंड इज गोल्डन गेट ब्रिज. द गोल्डन गेट ब्रिज इज लोकेटेड एट सैन फ्रांसिस्को. ठीक है, वी लुक इन टू द इंटीरियर्स ऑफ अमेरिका एंड कैनेडा, ऑल्सो इंपॉर्टेंट रीजन्स, डोंट वरी. अब यही से अगर हम लोग ऊपर की तरफ चले गए तो कैनेडा में वी हैव द वैंकूवर आइलैंड्स. कैनेडा में वी विल हैव द वैंकूवर आइलैंड्स. देखो यहां पे, दिस आर द वैंकूवर आइलैंड्स. द वैंकूवर आइलैंड इज नोन इन इंडियन हिस्ट्री फॉर कोमागाटा मारू इंसिडेंट. कोमागाटा मारू इंसिडेंट याद है ना, कोमागाटा मारू. आपको टाइम The Vancouver Islands are used for the export of lumbering products, especially maple. Maple tree जो है ना, उसे जब कट किया जाता है तो it is exported through Vancouver. And second is fishing. The products of fishing industries are exported from Vancouver Islands. Canada के map में जो red color का leaf है ना, that is maple leaf. That is maple leaf. Who is the present Prime Minister of Canada? Trudeau. Justin Trudeau. Justin Trudeau. And who is the President of Canada? Pinky, Canada does not have a president. It has a governor general who is appointed by the Queen. Canada is part of United Kingdom. चलो आगे बढ़ते. यहां से अगर जब हम लोग ऊपर जाते हैं, then we have the state of Alaska. Then we have the state of Alaska. ठीक है, अलास्का इज सेपरेटेड फ्रॉम रशिया बाय बेरिंग स्ट्रेट. कल भी जैसे हमने डिस्कस किया था, बेरिंग स्ट्रेट इज द वॉटर बॉडी दैट सेपरेट्स यूएस एंड रशिया, एंड इट ऑल्सो सेपरेट्स नॉर्थ अमेरिका एंड Asia. It also separates North America and Asia. It is also the water body through which passes the international date line. It is also the water body through which passes the international date line. Alright. Now let us get into the interiors of North America. Alright. So North America is physically divided into three regions. The first is Western Cordillera. These are the Western Cordilleras. ठीक है, Western Cordilleras में बहुत सारे young fold mountains है. The most prominent among them is the Rockies. ठीक है, Rockies mountain मिले सबको. Alright. सबसे ऊपर जाओ, यहां पे आओ, वहां पे आपको अलास्का रेंजेस मिलेंगे. फिजिकल में देगा सो अलास्का रेंजेस मिलेंगे यहां पे. देखो यहां पे, वहां पे आपको मिलेगा माउंट मैकेनली. मिला माउंट मैकेनली. दिस इज द हाईएस्ट माउंटेन पीक ऑफ नॉर्थ अमेरिका. दिस इज द हाईएस्ट माउंटेन पीक ऑफ नॉर्थ अमेरिका.
ऑलराइट, और वैसे ही जैसे हम लोग नॉर्थ टू साउथ आते हैं तो देन देयर इज अलास्का, अलास्का रेंज सबसे नॉर्थ में, उसके बाद कोस्टल रेंज है, फिर कैसेड रेंज है, ठीक है, फिर सियारा नेवाडा है, ये सारे माउंटेन रेंजेस. ओके, व्हाट इज ऑल्सो पिकुलियर अबाउट दिस पर्टिकुलर ग्रुप ऑफ माउंटेन्स इज दे आर नॉट ओनली फोल्ड बट सम माउंटेन्स इन दिस ग्रुप आर वॉल्केनिक माउंटेन्स ऑल्सो. This area falls under the Pacific Rim of Fire. This area falls under the Pacific Rim of Fire. ठीक है, अगर हम लोग उसके ईस्ट की तरफ जाएंगे तो देन वी हैव द सेंट्रल लोलैंड्स. तो देन वी हैव द सेंट्रल लोलैंड्स. सेंट्रल लोलैंड्स कहां से कहां तक एक्सटेंड करते हैं? They extend themselves from Arctic Ocean and Hudson Bay, Arctic Ocean and Hudson Bay till the Gulf of Mexico. तो यहां से लेके यहां तक और यहां से लेके यहां तक जितना एरिया है, all of that is central lowland. All of that is central lowland. In Canada, they are called कैनेडियन शील्ड. ठीक है, इन कैनेडा दे आर कॉल्ड कैनेडियन शील्ड एंड इन यूएस दे आर कॉल्ड सेंट्रल प्लेन्स और ग्रेट प्लेन्स. इन यूएस दे आर कॉल्ड सेंट्रल प्लेन्स और ग्रेट प्लेन्स. ठीक है, वॉट इज द इंपॉर्टेंस ऑफ दिस पर्टिकुलर रीजन? वॉट इज द इंपॉर्टेंस ऑफ दिस पर्टिकुलर रीजन? On this particular region, on the central lowlands, are situated the Paris grasslands. Paris grasslands. Paris grasslands are the temperate grasslands. Paris grasslands are the temperate grasslands of North America. ठीक है, तो इस region में हमें Paris मिलेंगे. इस region में हमें Paris grassland मिलेंगे. Paris grasslands are called the granaries of the world. Prairies grasslands are called the granaries of the world. ठीक है, two important rivers drain the prairies grassland. In Canada it is Saskatchewan. ठीक है, ये देखो यहाँ पे Saskatchewan, ये देखो यहाँ पे Saskatchewan. And in America it is the river Mississippi. And in United States it is the river Mississippi. Why are you laughing? Is there anything comic? Please tell me the joke. Even I want to laugh. Okay, it will come on video also. Sabha saying. You will be viral. अब आते हैं तीसरे ज्योग्राफिकल फीचर की तरफ नॉर्थ अमेरिका के, एंड इट इज द ईस्टर्न हाइलैंड्स. ईस्टर्न हाइलैंड्स आर ओल्ड फुल माउंटेन्स. ठीक है, ईस्टर्न हाइलैंड्स आर ओल्ड फुल माउंटेन्स, मच लाइक इंडियाज अरावलीज. ऑलराइट, दिस पर्टिकुलर ईस्टर्न हाइलैंड्स आर डिवाइडेड इनटू टू. ठीक है, इन कैनेडा दे आर कॉल्ड लोरेशियन हाइलैंड्स. वो ग्रेट लेक्स है ना, ग्रेट लेक्स के जस्ट ऊपर देखो. ठीक है, ग्रेट लेक्स के जस्ट ऊपर देखो, लोरेशियन हाइलैंड्स. And in America they are called Appalachian Mountains. ठीक है, Appalachian Mountains are known for anthracite coal. दुनिया का सबसे अच्छा क्वालिटी का कोल यहां पे मिलता है, anthracite coal.
Appalachian Mountains. Alright. Alright. अगर हम लोग रिवर्स की बात करें, नॉर्थ अमेरिका के रिवर्स की बात करें, तो देन वी कैन डिवाइड द रिवर्स इनटू दोज एंटरिंग द आर्टिक ओशन, दोज एंटरिंग द पैसिफिक ओशन एंड दोज एंटरिंग द एटलांटिक ओशन. ठीक है, सो एटलांटिक ओशन में जाने वाली रिवर्स है पैसिफिक में और फिर आर्टिक में. जो रिवर्स एटलांटिक ओशन में जाती है उसमें से नॉर्थ में सबसे इंपॉर्टेंट है सेंट लॉरेंस रिवर. सेंट लॉरेंस रिवर मिला सबको, ये देखो ये सेंट लॉरेंस रिवर है, ये सेंट लॉरेंस रिवर का माउथ. ठीक है, द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग अबाउट सेंट लॉरेंस रिवर इज, वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग अबाउट सेंट लॉरेंस रिवर इज, इट इज कनेक्टेड टू द एटलांटिक ओशन. It connects the industrial hub of North America. यहाँ पे जो industrial cities है ना, it connects them to the Atlantic Ocean through the Great Lake, Great Lakes. ठीक है? तो ये वाला area जो North America का industrial hub है, that is connected to Atlantic Ocean through River Saint Lawrence. And River Saint Lawrence is also the link between the Great Lakes. ये जो पांच Great Lakes है ना English, we will see into those lakes also. So it is actually a water highway for the industrial goods of North America. Alright. The second important river is of course the Mississippi. It is the Mississippi. Mississippi हमने थोड़ी देर पहले देखा था ना आसु, तुम्हें मिला Mississippi? We have the Mississippi. अब Mississippi के तीन important tributaries है, एक है Ohio, देखो यहां पे होगा Ohio, this is Ohio, यहां. ठीक है, उसी के थोड़ा सा नीचे you will find Tennessee, you will find Tennessee. ठीक है, और वहां से अगर हम लोग थोड़ा सा नॉर्थ वेस्ट की तरफ जाएंगे ना तो we will find Missouri. मिजोरी, वहां से थोड़ा सा नॉर्थ वेस्ट की तरफ जाएंगे ना यू विल फाइंड मिजोरी. मिजोरी हाँ, सो दिस आर द थ्री इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज ऑफ मिसिसिपी. मिसिसिपी इज द बिगेस्ट रिवर ऑफ नॉर्थ अमेरिका. मिसिसिपी इज द बिगेस्ट रिवर ऑफ नॉर्थ अमेरिका. ठीक है, ऑलराइट. The next important river which goes into Atlantic Ocean is Rio Grande. It is the river Rio Grande. Now why is Rio Grande important? Because it forms the border between United States and Mexico. It forms the border between United States and Mexico. अच्छा, जो टेनेसिस थी ना रिवर, टेनेसिस रिवर मिसिसिपी की ट्रिब्यूटरी, उसके बारे में बस इतना लिखो, टेनेसिस रिवर वैली अथॉरिटी. टेनेसिस रिवर वैली अथॉरिटी, जिसने टेनेसिस रिवर वैली प्रोजेक्ट बनाया, ठीक है, दिस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट टेनेसिस रिवर वैली प्रोजेक्ट, इट इज कंसिडर्ड टू बी वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट, रिवर वैली प्रोजेक्ट इन द वर्ल्ड. ऑलराइट, important river valley projects in the world. अब उन रिवर्स की तरफ चलते हैं, अब उन रिवर्स की तरफ चलते हैं जो पैसिफिक ओशन में जाती है. ऑलराइट, तो जहां पे रॉकी माउंटेन्स है ना, यहां पे यू विल फाइंड द रिवर कॉल्ड एज कोलोराडो. मिला कोलोराडो यहां पे. कोलोराडो रिवर पासेस थ्रू द कोलोराडो प्लेटो, एंड व्हेन इट पासेस थ्रू द कोलोराडो प्लेटो ग्रैंड कैनियन इज एक्चुअली द गॉर्ज
जो रिवर पास होता है जब वो स्टोन्स को ब्रेक करते हुए आगे निकलता है, तो उस पर्टिकुलर चीज को, दैट पर्टिकुलर ज्योग्राफिकल ज्योग्राफिकल लैंडस्केप इज कॉल्ड अ गॉर्ज, ठीक है, एंड दैट गॉर्ज विच इज फॉर्म्ड बाय रिवर कोलोराडो इज कॉल्ड ग्रैंड कैनियन, ठीक है। ग्रैंड कैनियन शायद मैप में दिया होगा, शायद मैप में नहीं भी दिया होगा, नॉट नेसेसरली कि मैप में दिया होगा, ऑलराइट। वही से उसी के थोड़े से वेस्ट में यू विल फाइंड द डेथ वैली, राइट, यू विल फाइंड द डेथ वैली। डेथ वैली इज फेमस फॉर अंडरटेकर, नहीं, डेथ वैली इज द लोएस्ट पार्ट ऑफ अमेरिका इन टर्म्स ऑफ एलिवेशन नहीं, इन टर्म्स ऑफ डेप्थ, ठीक है, इट इज द लोएस्ट पार्ट ऑफ अमेरिका। कोलोराडो रिवर के नॉर्थ में अराउंड दिस प्लेस यू विल फाइंड रिवर कोलंबिया, यू विल फाइंड द रिवर कोलंबिया। कोलंबिया रिवर का एक इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी है रिवर स्नेक, वही से नीचे से आता है, राइट, रिवर स्नेक, रिवर स्नेक। अगर हम लोग रिवर स्नेक के थोड़े ईस्ट में जाएंगे तो यू विल फाइंड येलोस्टोन नेशनल पार्क, येलोस्टोन नेशनल पार्क। व्हाट इज फेमस इन येलोस्टोन नेशनल पार्क, हाँ अक्षय, वाटर गीजर है ना, हाँ वाटर गीजर, वाटर गीजर्स, ठीक है, हर 90 मिनट पे वहां से पानी फ्लैश होके बाहर आता है बिकॉज ऑफ द हीट, द हीट दैट इज जनरेटेड इनसाइड द अर्थ, वो अर्थ तक पहुंचता है, उस वाटर तक पहुंचता है बिकॉज ऑफ दैट हीट, ऑलमोस्ट वंस इन 90 मिनट्स वो पानी जोर से ऊपर जाता है, ठीक है, ऑलराइट, ओके। नाउ द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट फीचर्स, the next important feature of North America, the next important geographical feature of North America are the lakes of North America. तो सबसे पहले इनको थोड़ा सा देखो, अच्छा बस रिवर्स में एक और रिवर देखना है, अलास्का में यूकॉन रिवर देखो, ठीक है, इट इज इंपॉर्टेंट बिकॉज अलास्का में वो अकेला रिवर मैप पे प्रोमिनेंटली दिखता है, यूकॉन रिवर देखा अलास्का में, हाँ देखो यहाँ पे, ठीक है, लेक्स में यहां पे देखो यू विल हैव ग्रेट बैर लेक, मिला ग्रेट बैर लेक, उसके नीचे भी है ग्रेट स्लेव लेक, ठीक है, ग्रेट स्लेव लेक, और उसके नीचे भी है अटावास्का लेक, मिला, ऑल दिस लेक्स आर सॉल्ट वाटर लेक्स, ऑल दिस लेक्स आर सॉल्ट वाटर लेक्स, एंड दे आर सिचुएटेड ऑन द कैनेडियन शील्ड, दे आर सिचुएटेड ऑन द कैनेडियन शील्ड एंड ऑल ऑफ देम आर सॉल्ट वाटर लेक्स, ठीक है। अब उसके नीचे जाओ, उसके नीचे जाओ, यहां पे आ जाओ सीधा, लेक विनिपेग के बारे में भी ऐसा ही है, इट इज ऑल्सो सॉल्ट वाटर लेक, ठीक है, लेक विनिपेग जो यहां पे है इट इज ऑल्सो सॉल्ट वाटर लेक। नाउ कम ऑन द बॉर्डर ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स एंड कैनेडा विच इज ऑल्सो कॉल्ड 49th पैरेलल, कम ऑन द बॉर्डर ऑफ, यहां पे आ जाओ, ऑन द बॉर्डर ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स एंड कैनेडा विच इज ऑल्सो कॉल्ड एज 49th पैरेलल, विच इज ऑल्सो कॉल्ड एज 49th पैरेलल। यहां पे यू विल फाइंड फाइव ग्रेट लेक्स, यहां पे यू विल फाइंड द फाइव ग्रेट लेक्स, ऑल ऑफ देम आर फ्रेश वाटर लेक्स, सो दिस लेक्स आर फ्रॉम वेस्ट टू ईस्ट, दे आर सुपीरियर, मिचिगन,
Huron, Erie, and Ontario. Superior, Michigan, Huron, Erie, and Ontario. The biggest freshwater lake in the world is Superior. West to East, इसे अगर याद रखना है तो सिंपल चीज है SMHEO, SMHEO, ऐसे West to East याद रख सकते हैं, ठीक है? इसमें से only lake Erie is completely in United States. इसमें से sorry, not Lake Erie. It is only Lake Michigan. It is completely only in United States. Baki sare lakes jo hai, they are on the borders of United States and Canada. Theek hai? Another important thing is Niagara Fall. Niagara Fall is located between Lake Erie and Ontario. Niagara Fall is located between Lake Erie and Ontario. Theek hai? अगर हम लोग थोड़ा सा क्लाइमेट के बारे में बात करेंगे तो देर आर ओनली टू प्लेसेस जिनको हमें थोड़ा सा देखना होगा. वन इज सैन फ्रांसिस्को एंड अदर इज एरिया एडजेसेंट टू सैन फ्रांसिस्को. तो वो हमें वेस्टर्न कोस्ट ही देखना होगा बिकॉज वेस्टर्न कोस्ट में ही हमें डेजर्ट्स मिलेंगे नॉर्थ अमेरिका के. सो देर आर फ्यू डेजर्ट्स इन नॉर्थ अमेरिका, जैसे कि मोजावे डेजर्ट है. ऑलराइट, सो देर आर फ्यू डेजर्ट्स इन नॉर्थ अमेरिका. सोनारन डेजर्ट है मेक्सिको में, ठीक है? सोनारन डेजर्ट है मेक्सिको में. सो डेजर्ट्स ऑफ अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका आर फाउंड ऑन द वेस्टर्न कोस्ट एंड दैट टू नियर सैन फ्रांसिस्को और टू द साउथ ऑफ सैन फ्रांसिस्को. ऑलराइट, एंड सैन फ्रांसिस्को इटसेल्फ इज इंपॉर्टेंट बिकॉज इट हैज मेडिटेरेनियन टाइप ऑफ क्लाइमेट. इट हैज मेडिटेरेनियन टाइप ऑफ क्लाइमेट. मेडिटेरेनियन टाइप ऑफ क्लाइमेट में सबसे नेचुरल कौन सा फ्रूट है, कौन से फ्रूट्स हैं? अच्छा, सबसे नेचुरल कौन से फ्रूट्स प्रोड्यूस होते हैं? सिट्रस फ्रूट्स, ऑरेंज, स्वीट लाइम. ओके, थोड़े से सिटीज देख लेते हैं, थोड़े से एरियाज देख लेते हैं जो इंपॉर्टेंट है फिजिकल मैप में देखिए. ओके, तो यहां पे आते हैं सबसे पहले क्यूबेक, द स्टेट ऑफ क्यूबेक. पॉलिटिकल मैप में देखो, पॉलिटिकल मैप क्यूबेक देखो, कनाडा में, ठीक है? क्यूबेक इज द ओनली स्टेट ऑफ कनाडा, क्यूबेक इज द ओनली प्रोविंस ऑफ कनाडा जिसका ऑफिशियल लैंग्वेज इंग्लिश नहीं है. इट इज फ्रेंच, इट इज फ्रेंच. ऑलराइट, क्यूबेक में ही एकदम क्यूबेक और अमेरिका के बॉर्डर में देर इज द सिटी ऑफ मॉन्ट्रियल. क्यूबेक और यूएस के बॉर्डर पे देर इज द सिटी ऑफ मॉन्ट्रियल. इट इज नोन फॉर वूलन टेक्सटाइल. Montreal is known for woolen textiles. Yes. Montreal protocol with on CFC gas, right? उधर से हम लोग थोड़ा सा अगर साउथ में आएंगे तो we will find the capital of Canada, that is Ottawa. We will find the capital of Canada, that is Ottawa. ठीक है? और ओटावा के साउथ वेस्ट में, ओटावा के साउथ ईस्ट में, सॉरी नॉट वेस्ट, नहीं नहीं वेस्ट में, सॉरी आई एम सो सॉरी, ओटावा के साउथ वेस्ट में वी हैव द सिटी ऑफ टोरंटो. वी हैव द सिटी ऑफ टोरंटो. टोरंटो इज द फाइनेंशियल कैपिटल ऑफ कनाडा. टोरंटो इज द फाइनेंशियल कैपिटल ऑफ कनाडा. अब टोरंटो से यूएस में चले आओ, टोरंटो से यूएस में चले आओ इन साउथ ईस्टर्न डायरेक्शन, साउथ ईस्टर्न डायरेक्शन. टोरंटो से साउथ ईस्टर्न डायरेक्शन लेके थोड़ा सा यूएस में चले आओ, यू विल फाइंड द सिटी ऑफ पिट्सबर्ग. मिला पिट्सबर्ग, एक स्टेट है पेंसिल्वेनिया, एक स्टेट है पेंसिल्वेनिया, उसमें आपको मिलेगा पिट्सबर्ग.
Pittsburgh is called the steel capital of the world. Pittsburgh is called the steel capital of the world. Pittsburgh ke east ki taraf jao and you will find the city of Philadelphia. Pittsburgh ke east ki taraf jao, you will find the city of Philadelphia. Philadelphia is the place where United States ka constitution likha gaya tha. Continental Congress jisne United States ka constitution likha tha, declaration of independence sign kiya tha, that Continental Congress had met in Philadelphia. Philadelphia is situated on the river Delaware. South Delaware river ka naam hai, South Delaware. Delaware nahi, Delaware. South Delaware. ठीक है, ओके. फिलाडेल्फिया के नॉर्थ में चले जाओ एंड यू विल फाइंड द सिटी ऑफ न्यूयॉर्क, द मोस्ट इंपॉर्टेंट सिटी ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स इन टर्म्स ऑफ पॉपुलेशन एंड इन टर्म्स ऑफ फाइनेंस. न्यूयॉर्क इज ऑल्सो कॉल्ड द बिग एप्पल. न्यूयॉर्क इज ऑल्सो कॉल्ड द बिग एप्पल. New York is situated on the river Hudson. वो river दिखेगा नहीं, बहुत छोटा river है. New York is situated on the river Hudson. ठीक है, अगर हम लोग उसी रास्ते से नीचे आए, फिर से फिलाडेल्फिया पे आते हैं, तो फिलाडेल्फिया के साउथ में यू विल फाइंड द कैपिटल ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स, दैट इज वॉशिंगटन डीसी. The capital of United States, Washington DC. Washington is situated on the river Potomac. Washington is situated on the river Potomac. All right. अब यहां पे देखो, इन दिस एरिया यू विल फाइंड द स्टेट ऑफ टेक्सस. यहां पे यू विल फाइंड द स्टेट ऑफ टेक्सस. दिस इज द बिगेस्ट स्टेट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स इन टर्म्स ऑफ एरिया. दिस इज द बिगेस्ट स्टेट. टेक्सस इज द बिगेस्ट स्टेट. टेक्सस के अंदर यू विल फाइंड, टेक्सस इज ऑल्सो नोन फॉर ऑयल. टेक्सस इज ऑल्सो नोन फॉर ऑयल प्रोडक्शन. एंड हु इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट पर्सन फ्रॉम टेक्सस? Stone Cold Steve Austin. Texas में you will find the city of Dallas. यहां पे this is a, ये देखो यहां पे है Dallas. This is Dallas. ठीक है, Dallas. Dallas is known for cotton textiles. Dallas is known for cotton textiles. ऑलराइट, अगर हम लोग मेक्सिको में जाते हैं, तो मेक्सिको का जो कैपिटल है, मेक्सिको सिटी, दैट इज द वर्ल्ड्स मोस्ट पॉपुलेटेड सिटी. मेक्सिको सिटी इज द वर्ल्ड्स मोस्ट पॉपुलेटेड सिटी. ऑलराइट, वन स्मॉल फैक्ट रिगार्डिंग यूनाइटेड स्टेट्स. एक हवा चलता है फ्रॉम द रॉकीज टिल द ग्रेट प्लेन्स. रॉकीज के ऊपर से प्लेन्स की तरफ, सेंट्रल लोलैंड्स की तरफ या फिर पेरिस की तरफ एक हवा चलता है. ठीक है, एंड बिकॉज ऑफ दैट पर्टिकुलर विंड, इट इज पॉसिबल टू डू एग्रीकल्चर ऑन द पेरिस. ठीक है, दैट विंड इज कॉल्ड चिनॉक. चिनॉक का लिटरल ट्रांसलेशन है स्नो ईटर. तो ये जो प्लेन्स है ना, दे आर कोल्ड, बट बिकॉज ऑफ दैट वॉर्म एयर that comes from the mountains and when it starts blowing over the plains, it melts the snow and it makes that land good enough for agriculture. And because of that particular wind, large amount of wheat is grown on the prairies. Jaise maine pehle bhi bola, prairies are called the granaries of the world. They are called the granaries of the world.
एक काम जो आप लोगों को करना है दैट इज गो थ्रू द सेक्शन जो प्रीलिम्स के बारे में 7th स्टैंडर्ड की एनसीईआरटी में दिया हुआ है एंड दे हैव मेंशन सम सिटीज व्हिच आर पार्ट ऑफ प्रीलिम्स उन सिटीज का नाम ऐड करो ठीक है उन सिटीज का नाम ऐड करो बिकॉज इन एनसीईआरटी दे हैव मेंशन दोस सिटीज यूपीएससी विल आस्क मे आस्क देम डायरेक्टली सीधा पूछ सकते हैं इनमें से कौन सा सिटी जो है प्रीलिम्स में है या नहीं तो ज्यादा सिटीज नहीं है 7 या 8 सिटीज है अदर देन दैट आई डू नॉट थिंक कुछ बाकी है इन नॉर्थ अमेरिका विल स्टॉप विद रिस्पेक्ट टू नॉर्थ अमेरिका एंड आफ्टर द ब्रेक विल स्टार्ट विद साउथ अमेरिका